अस्सलाम वालेकुम। अगर आप गेमिंग कीबोर्ड्स बाय करना चाह रहे हैं और आप टाइट बजट में हैं तो ये मेरी कीबोर्ड सीरीज़ का पार्ट 2 है, जिसमें मैं कुछ चीज़ें एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा और इसमें मैं आपको बताऊँगा कि वाई यू शुड नॉट कंसीडर सस्ते मैकेनिकल कीबोर्ड या लोड वाले कीबोर्ड एंड इससे बेटर ऑप्शन क्या है और आपको कैसा मैकेनिकल कीबोर्ड लेना चाहिए। यार देखो, अगर आप एक बंदे हो जो लो बजट में गेमिंग करना चाह रहे हो और आप सोच रहे हो कि यार एक मैकेनिकल कीबोर्ड पर शिफ्ट हो जाता हूँ, ठीक है, तो मैं कहूँगा कि भाई रुको ज़रा, सब्र करो, कुछ चीज़ें जान लो। यार सीन ये है कि जब आप मैं या कोई भी एक छोटा गेमर मार्केट में आता है एक कीबोर्ड लेने के लिए, तो उनका बजट 3500 4000 4500 रुपये होता है। हम पहले से स्टार्ट करते हैं, तो मैं उनको हमेशा ये कहता हूँ कि भाई चाइनीज़ कीबोर्ड ना लो और या एक चला हुआ लॉर्ड का कीबोर्ड ना लो। वो कहते हैं भाई क्यों? मैंने कहता हूँ कि भाई इस रेंज में कोर्सर K55 RGB आता है, जो कि एक मेम्ब्रेन कीबोर्ड है पर उसका रिस्पॉन्स टाइम इससे अच्छा है। वो एक रिस्ट्रेस्ट के साथ आता है, RGB है, सॉफ्टवेयर सपोर्टेड है, मल्टीमीडिया उसके कंट्रोल्स हैं, 1 मिली सेकंड रिस्पॉन्स टाइम है और मैक्रो कीज़ भी आप उस पर सेट कर सकते हो। तो वो कहता नहीं, मुझे मैकेनिकल कीबोर्ड चाहिए। अब मैं बताता हूँ कि आपको मैकेनिकल कीबोर्ड क्यों नहीं लेना चाहिए इस रेंज में, 3500 4000 की रेंज में। देखो यार, पहले बात करते हैं लॉट वाले कीबोर्ड्स। लॉट वाले कीबोर्ड्स क्या होते हैं? लॉट वाले कीबोर्ड्स होते हैं भाई 200 300 कीबोर्ड आया ब्रांड के, रेजर का 2013 14 का कोई मॉडल हो गया, हाइपरएक्स का कोई पुराना मॉडल हो गया, या ऐसी कोई भी कोर्सेर के 9 8 GB कीबोर्ड हो गए, वो 3500 4000 में आपको मिल रहे होते हैं। उसका उसके कौन क्या है? देखो भाई, वो सारे एक इस तरह कंटेनर के अंदर 200 200 400 400 कीबोर्ड एक दूसरे के ऊपर पड़े होते हैं और वो अमेरिका से चला हुआ है। फॉर एग्जांपल कंटेनर पाकिस्तान में आकर रुक रहा है यार, उस पर कार्बन जमा भी होता है, वजन पढ़ पढ़ के कीबोर्ड की लाइफ पकोड़े लग चुकी होती है और वो आप बाय कर लेते हो। वो फिर थोड़े दिन चलाते हो, वो की काम करना छोड़ जाती हैं। मोस्टली नमी की वजह से, समंदर में होते हैं आ रहे होते हैं उसकी वजह से, या वज़न की वजह से, आ, हवा में नमी की वजह से, कार्बन जम जाने की वजह से, एंड मैनी रीज़न। और वो कौन सा नए कीबोर्ड आपको दे रहे थे? चले हुए कीबोर्ड होते हैं वो, और वहाँ बाय करती फिर कहते जी मैंने लिया था, मेरे पैसे ज़ाया हो गए। कभी सेलर को ब्लेम कर रहे होते हैं, कभी कीबोर्ड को दिखाते हैं मेरी किस्मत ही ख़राब। भाई किस्मत ख़राब नहीं है इस रेंज में, ये कोई मैं रिकमेंड नहीं करूँगा। मैं हालांकि खुद सेलर हूँ, मैं सेल भी करता हूँ ये चीज़ें, बट आई वुड नेवर रिकमेंड कि भाई एक चला हुआ लोट वाला कीबोर्ड लो। दूसरे नंबर पे आते हैं चाइनीज़ कीबोर्ड्स। और क्योंकि इन कीबोर्ड्स का आपको कोई लाइफ स्पैन डब्बे के ऊपर मैंशनड ही नहीं होता, कितना चलेंगे नहीं मैंशनड होता। मोस्टली क्या होता है कि कीबोर्ड 1.5 2 महीने चलता है और फॉल्टी हो जाए। ये कीबोर्ड ऐसे ही हैं जैसे चाइना के, आप एक जुआ खेल रहे हो, ये चलने को 4 साल चल जाए, ना चलने को 2 महीने ना चले। तो मैं कहता हूँ तो कस्टमर जो भी मेरे पास आता है मैं उसे पहले कहता हूँ यार मेम्ब्रेन कीबोर्ड है वो ले लो, इसमें सस्ता मैकेनिकल कीबोर्ड चाइनीज़ ना लो। वो कहते नहीं हमें मैकेनिकल ही चाहिए, ब्लू स्विचेस या रेड स्विचेस चाहिए। मैं दे देता हूँ, मुझे कोई नहीं भाई, इट इज़ योर चॉइस, आई एम हेयर टू जस्ट एक्सप्लेन दिस थिंग्स। सही है। अच्छा जी, तीसरे नंबर पे क्या इशू है? देखो, सस्ता कीबोर्ड जो मैकेनिक आप ले रहे हो, चाइनीज़ न्यू ले रहे हो, भाई डब्बे के ऊपर कोई रिस्पॉन्स टाइम मेंशन नहीं है कितना रिस्पॉन्स टाइम होगा, और मोस्टली गंदा ही होता है। तीसरी चीज़, एंटी घोस्टिंग है ही नहीं। आप एक साथ 4 5 कीज प्रेस करो, मे बी यू विल मिस 1 और 2, तो वाई यू आर वेस्टिंग योर मनी सिर्फ टक टक सुनने के लिए? तो मैं कहूँगा ना लो, डोंट गो फॉर अ चीप चाइनीज़ कीबोर्ड। कोई वाटर प्रूफिंग, कोई स्प्लैश रेजिस्टेंस नहीं, 90% ऑफ द टाइम बिल्ड क्वालिटी शिट। कुछ कुछ में अच्छी भी होती है, आई लिटरली सोल्ड सम ऑफ द कीबोर्ड्स, उनकी बिल्ड बहुत अच्छी थी। पर तीसरी चीज़ इसका कौन है, कोई स्पेसिफिकेशन मेंशन ही नहीं है कि की लाइफ स्पैन कितनी होगी, की किस कंपनी की यूज़ हो रही है इस कीबोर्ड में सस्ते में, इस चीज़ का रिस्पॉन्स रेट क्या है, इस और इसमें घोस्टिंग है या नहीं है। तो यही चीज़ें तो मेन होती है जिसकी वजह से हम मैकेनिकल कीबोर्ड ले रहे होते हैं। अगर ये चीज़ें हैं नहीं तो हम क्यों बाय कर रहे हैं? तो भाई ध्यान किया करो। मैं यही कहूँगा कि अगर इस रेंज में लेना है 5000 की रेंज में तो डोंट गो फॉर मैकेनिकल। अगर आपका बजट 6000 से ज़्यादा है, गो फॉर टी ड्रैगर और कोई भी कंपनी जो 6000 से ऊपर अच्छा स्विचेस, ऑटेमो स्विचेस दे रही है या कोई और दे रही है, ठीक है, 6000 से ऊपर मिल जाता है। 7000 8000 पे जाना है, रेड ड्रैगन के बहुत अच्छे कीबोर्ड हैं, पर जब आप 10,000 क्रॉस करोगे रेड ड्रैगन को भूल जाओ। रेड ड्रैगन के कीबोर्ड की वर्थ मेरे हिसाब से एज अ पर कंज्यूमर, ये हालांकि ये 24,000 का कीबोर्ड है, मैंने इसका 24 नहीं भरा, बता रहा हूँ। रेड ड्रैगन का कीबोर्ड 10,000 से ऊपर
आप नहीं लगाओ, कर्सर आ जाता है, लॉजिटेक आ जाता है। गो फॉर कोर्सर और लॉजिटेक या रेजर का कोई साफ कंडीशन वाला। ब्लैक वीडियो 2013 की जान छड़ दो। वेखो भाई, K95 RGB प्लाटिनम अच्छा है, K70 अच्छा है, कोर्सर स्ट्रेफ अच्छा है, लॉजिटेक का जी 512 जी 413 अच्छा है, 513 अच्छा है, ये बाई करो। हाइपरएक्स एलॉय एलीट RGB अच्छा है, बॉक्स के साथ अच्छी कंडीशन वाला, यूज्ड ले लो, लोड वाला नहीं लेना। हाइपरएक्स का अलॉय ओरिजिन अच्छा है, ये कीबोर्ड अच्छे हैं, ये बाय करो 10,000 से ऊपर। इसके ऊपर पनेटिक के अच्छे कीबोर्ड हैं, डायरिया रॉयल क्लाज हो गया ये। अब ये डायरिया का कीबोर्ड है, ये गेट्रॉन स्विचेस यूज़ कर रहा है, जो कि स्विचेस सिर्फ $100 के हैं। तो ऐसे स्विचेस पे जाओ, डोंट गो फॉर रेड्रैगन और नो अदर स्टफ। देखो, सो दिस इज इट फॉर द वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी लगी होगी। ये दूसरा पार्ट है। तीसरे पार्ट में हम बात करेंगे सस्ते कीबोर्ड का मुकाबला महंगे कीबोर्ड से, तो उसका वेट करिएगा। ये पार्ट 2 मैं पहले लगाऊंगा, पार्ट 1 इसके बाद लगाऊंगा, क्योंकि इसकी एडिटिंग का बहुत टाइम लगेगा। जज़ाकल्लाह, अस्सलाम वालेकुम। आपको एक अच्छा मेम्ब्रेन कीबोर्ड चाहिए जिसमें RGB हो, सॉफ्टवेयर सपोर्ट हो और मल्टीमीडिया कंट्रोल्स हो, मैक्रो सेट करने के ऑप्शन हो, रिस्ट रेस्ट हो, तो मेम्ब्रेन कीबोर्ड में कोर्सेर K55 RGB आपके भाई के पास अवेलेबल है। सिर्फ 5,000 रुपये में हासिल करें। एड स्किप